नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। इस वीडियो के अंदर दोस्तों बात करेंगे गुरुवार 11 जुलाई 2019 के मौसम विभाग अलर्ट के बारे में। और जैसा कि दोस्तों आपको मालूम है कि मानसून जो है वो लगातार प्रभाव दिखा रहा है अपना, विशेष तौर से यहाँ पर अगर बात करें मध्य भारत के राज्यों के अंदर या उत्तरी मध्य भारत के राज्यों के अंदर, जिनके अंदर आप कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर, मध्य प्रदेश के अंदर, बिहार के अंदर जो है वो ज़बरदस्त बारिश हो रही है। और ख़ास तौर से उत्तर प्रदेश के अंदर जो है वो काफ़ी स्थानों के ऊपर बाढ़ जैसे हालात बने हुए हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो दिल्ली, हरियाणा और पंजाब के अंदर भी कुछ राहत की खबर पिछले 24 घंटों के अंदर सामने आई है। और अभी आगे आने वाले 24 से 48 घंटों के अंदर किस तरह से मानसून की स्थिति रह सकती है या किस तरह से जो बारिश है वो हो सकती है किन किन राज्यों के अंदर, इसके बारे में इस वीडियो के अंदर बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, ताकि अगर आपके एरिया के अंदर भी अलर्ट जारी किया गया है बारिश का या किस तरह का मौसम रहेगा, इसके बारे में आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो मिल पाए। और साथ ही दोस्तों आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि अपने ज़िले का नाम या अपने राज्य का नाम ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें, ताकि आपके राज्य का जो मौसम अनुमान है वो भी अगले वीडियो के अंदर बताया जा सके। अगर इस वीडियो के अंदर मैं बताने से भूल गया हूँ तो चलिए दोस्तों अब हम मैप की सहायता से देख लेते हैं किस तरह से मौसम जो है वो गुरुवार 11 जुलाई 2019 को रहने वाला है। तो दोस्त ये अपने पास इंडिया का मैप है। और सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें मानसूनी रेखा की, तो मानसूनी रेखा यहाँ पर जो है वो राजस्थान से होते हुए जो है वो पंजाब, हरियाणा और यहाँ पर जो है वो कुछ हिस्सा इसका हिमाचल प्रदेश से गुजर रहा है इस समय। और अगर बात करें अगले 24 घंटों के अंदर बारिश की, तो सबसे पहले यहाँ पे दोस्त शुरुआत करते हैं हम दक्षिणी भारत से। तो दक्षिणी भारत के अंदर केरल और तमिलनाडु के अंदर अभी जो है वो बारिश के अंदर कमी आएगी। कुछ तटीय इलाकों के अंदर निश्चित रूप से जो है वो हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है, लेकिन आंतरिक इलाकों के अंदर अभी जो है वो अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के अंदर बहुत ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं है। यही स्थिति लगभग जो है वो आंध्र प्रदेश के अंदर भी रहने वाली है। साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों तेलंगाना के अंदर भी बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होगी। ख़ास तौर से अगर दक्षिणी ज़िलों की बात करें, तो अगर उत्तरी ज़िलों की बात करें तो यहाँ पर जो है वो हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। उड़ीसा के अंदर जो है वो अच्छी बारिश की उम्मीद जताई गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा भयंकर बारिश यहाँ पर भी नहीं होगी। छत्तीसगढ़ के खास तौर से जो उत्तरी ज़िले हैं वहाँ पर अच्छी बारिश होने का अनुमान लगाया गया है। मध्य प्रदेश के अंदर भारी बारिश जो है वो जारी रह सकती है। महाराष्ट्र के तटीय इलाकों के अंदर जो है वो अच्छी बारिश होगी, लेकिन आंतरिक जो इलाके हैं वहाँ पर कहीं ना कहीं जो बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी उसके अंदर कहीं ना कहीं जो है वो कमी आएगी। इसके साथ साथ में दोस्तों यहाँ पर बात करें अगर इन राज्यों की, यानी उत्तर पूर्वी राज्यों की, तो इन सभी राज्यों के अंदर जो है वो अच्छी बारिश जारी रहेगी। और लगातार जो बारिश की स्थितियां बनी हुई है उसी तरह से लगातार जो है वो बारिश लगभग 24 से 48 घंटों तक होती रहेगी। ख़ास तौर से बात करें यहाँ पर मेघालय के अंदर जो है वो भयंकर बारिश का अलर्ट यहाँ पर जारी किया गया है। इसके साथ साथ में दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें बिहार की, तो बिहार के अंदर खास तौर से उत्तरी ज़िलों के अंदर और पूर्वी ज़िलों के अंदर जो है वो भयंकर बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे जो है वो झारखंड के अंदर भी अच्छी बारिश होगी। उत्तर प्रदेश के अंदर जो है वो लगातार बारिश जारी है और इसी तरह से बारिश लगभग आगे आने वाले 24 से 48 घंटों के अंदर होती रहेगी। कुछ स्थानों के ऊपर बाढ़ जैसे हालात भी बन सकते हैं। तो यहाँ पर जो है वो अधिकतर ज़िलों के अंदर खास तौर से पूर्वी और मध्य उत्तर प्रदेश के जो ज़िले हैं वहाँ पर अलर्ट जारी किया गया है। पश्चिमी ज़िलों के अंदर भी अच्छी बारिश होगी और इसका प्रभाव राजस्थान के जो पूर्वी ज़िले हैं, जिनके अंदर आप कह सकते हैं धौलपुर हो गया, अलवर हो गया, इन ज़िलों के ऊपर पड़ेगा। और यहाँ पर भी अच्छी बारिश होने का अनुमान लगाया गया है, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश यहाँ पर नहीं होगी। इसके साथ साथ में बात करें दोस्तों गुजरात के अंदर बारिश के अंदर अभी जो है वो कमी आएगी, बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होगी। मध्य प्रदेश के अंदर जैसा मैंने आपको बताया कि बारिश जो है वो जारी रहेगी, लेकिन थोड़ी सी जो है वो इंटेंसिटी के अंदर कमी आएगी। जो विशेष प्रभाव रहेगा बारिश का वो रहेगा यहाँ पर उत्तर प्रदेश के अंदर, पंजाब, हरियाणा के अंदर कुछ स्थानों के ऊपर जो है वो हल्की बारिश हो सकती है। लेकिन अभी लगभग जो है वो 15 या 16 तारीख तक अच्छी बारिश के लिए इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी एक जो ट्रफ रेखा है वो लगभग इस स्थिति के अंदर है, यानी जम्मू कश्मीर से गुजर रही है। जब ये ट्रफ रेखा जम्मू कश्मीर से होती हुई, आप जो है वो इसे इस तरह से समझ सकते हैं, लगभग जम्मू कश्मीर से होती हुई ये उत्तर प्रदेश से भी गुजर रही है
और जब ये ट्रफ रेखा नीचे की ओर आएगी यानी राजस्थान की ओर, पंजाब की ओर, हरियाणा की ओर, तब इन ज़िलों के अंदर अच्छी बारिश होगी। और ये चीज़ जो है वो लगभग 15 से 16 तारीख के बीच में या 15-16 तारीख के आसपास होने वाली है। और इस समय राजस्थान के उत्तरी ज़िलों के अंदर बारिश हो सकती है। इसके साथ साथ में पंजाब और हरियाणा के भी कुछ हिस्सों के अंदर यहाँ पे अच्छी बारिश देखने को मिलेगी। दिल्ली के अंदर भी जो है वो मौसम बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि मेहरबान नहीं होगा, बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होगी, लेकिन छिटपुट बारिश ज़रूर एक दो स्थानों के ऊपर हो सकती है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान के अंदर जो बारिश दक्षिणी पूर्वी ज़िलों के अंदर हो रही थी यानी कोटा, बारां, झालावाड़ के अंदर, उसके अंदर थोड़ी सी कमी आएगी। उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के अंदर जो अच्छी बारिश हो रही थी उसके अंदर भी कमी आएगी। यहाँ पर केवल जो पूर्वी ज़िले हैं, खासतौर से धौलपुर, भरतपुर, उन ज़िलों के अंदर जो है वो बारिश हो सकती है। उत्तरी ज़िलों के अंदर कुछ स्थानों के ऊपर आंधी चलने के साथ साथ में हल्की बारिश का अनुमान लगाया गया है। उम्मीद करूँगा कि आपको ये इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। फिलहाल वीडियो को पूरा देखने के लिए, चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद।